व्हाट्सअप गाइस, दिस इज़ प्रतीक। सो फाइनली मैं मी बैंड 3 का अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। ये मी बैंड 3 जो मुझे dealclick.com से मिला है, ठीक है। उन्होंने मुझे भेजा है रिव्यू करने के लिए, तो फटाफट से इसको अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं कि मी बैंड 3 कैसा है। ओके, सो जैसे हमने अनबॉक्स किया मी बैंड 3 को, हमारे पास एक डील क्लिक का कार्ड आ गया, ठीक है। इसमें सारे टर्म्स एंड कंडीशंस लिखे हुए हैं वारंटी के, ठीक है। एंड 6 मंथ वारंटी बाय डील क्लिक, ठीक है। 6 मंथ की वारंटी देते हैं ये कोई भी ग्लोबल प्रोडक्ट पे डील क्लिक की तरफ से। ओके, डील क्लिक एक वेबसाइट है जिस पे आपको ग्लोबल प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो इसमें आपको कोई कस्टम ड्यूटी वगैरह का झंझट नहीं होता, डायरेक्ट आप COD भी, कैश ऑन डिलीवरी भी कर सकते हो। आप वहाँ जाके चेक करो एक बार, देखो कि कैसा है वेबसाइट, कैसे उसके रूल्स हैं, वो वारंटी क्या प्रोवाइड करती है। आप उन पे आप कांटेक्ट भी कर सकते हो। इस पर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। फिलहाल अनबॉक्स करते हैं मी बैंड 3 को। एंड फाइनली जो इस बार का मी बैंड 3 है, कुछ ऐसे पैकिंग में आती है वो, ठीक है। आप देख सकते हो इस पर जो लिखा हुआ है, बहुत कुछ चाइना में लिखा हुआ है, बट ये ग्लोबल वर्जन है। अब हम इसको ओपन करके देखते हैं कि ये इंग्लिश सपोर्ट करता है या नहीं करता है। अगर इंग्लिश सपोर्ट करता है तो डेफिनेटली ये ग्लोबल वर्जन है, ताकि हम आराम से इसको यूज़ कर सकें इंडिया में। इंडिया में हम जनरली इंग्लिश में ही सब कुछ यूज़ करते हैं, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस। ओके, तो एक मैं आपको व्यू देता हूँ। आप देख सकते हो यहाँ मॉडल नंबर लिखा हुआ है, बैटरी टाइप लिखी हुई है, पैकेज कंटेंट लिखा हुआ है, ठीक है। फिटनेस ट्रैकर है, कलर ब्लैक है। अब अपना मी बैंड हम निकालते हैं। ये हमारा मी बैंड हो गया, ये हमारा बैंड हो गया, ठीक है। जैसा कि हमें मी बैंड 2 में मिलता था, वैसा ही हमारा बैंड भी है। बॉक्स में हमें एक चार्जर मिलेगा और कुछ भी नहीं मिलेगा, और हमारे सब लीफलेट्स वगैरह मिलेंगे। सो नाउ ये हमारा मी बैंड 3 है। आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ नंबर लिखा हुआ है, पीछे आपको हार्ट रेट सेंसर मिल जाता है। लुक काफ़ी बेटर है मी बैंड 3 का, ठीक है। लुक बहुत ही बेटर है। इसका जो डिस्प्ले है काफ़ी अच्छा है। आपको शायद दिख नहीं रहा होगा, डिस्प्ले के ऊपर जहाँ पे आपको टाइमिंग दिख रहा है, वहाँ पे एक प्लास्टिक की मार्किंग, लाइक आप कह सकते हो उसको स्क्रीन प्रोटेक्शन के लिए वो लगाया गया है। सो ये हमारा मी बैंड 3 है। एंड यहाँ पे हमें एक टच बटन मिल जाता है। तो अभी सबसे पहले हमें इसको क्या करना होगा, पेयर करना होगा, ठीक है। यहाँ दिखा रहा है कि पेयर डिवाइस फर्स्ट। ओके, तो ना जैसा कि आप जानते हो कि हम इसको पेयर करने के लिए हमें क्या करना होगा, तो अपने फ़ोन में मी फिट एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा, उसमें लॉगिन करना होगा, एंड हम इसको ईजिली पेयर कर सकते हैं। बट उससे पहले हम इसको बैंड में फिट कर देते हैं, ताकि इसको हम ईजिली यूज़ कर पाएँ। नाउ अब सबसे पहले इस डिवाइस को हम पेयर करते हैं। तो आप जानते हो कि पेयर करने के लिए हमें मी फिट एप्लीकेशन में जाना होगा। एप्लीकेशन ओपन करने के बाद हमें ब्लूटूथ अलाउ करना होगा यहाँ से। एंड नाउ आप यहाँ देख सकते हो मी बैंड HRX, जो मेरा पुराना वाला बैंड था, वही कनेक्टिंग दिखा रहा है, लेकिन नहीं, हमें तो इसको अनपेयर करते हैं एंड न्यू बैंड को हम पेयर करेंगे। ऐड डिवाइस करेंगे, बैंड, ओके, सर्चिंग फॉर मी बैंड 3। आप देख सकते हो टैब बटन मैंने प्रेस किया एंड यहाँ बैंड पेयरिंग का स्टार्ट हो गया। सो नाउ बैंड पेयर होने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे ये सॉफ्टवेयर अपडेट हो रहा है, ठीक है। तो इसमें ये थोड़ा सा टाइम लेगा। यहाँ भी आपको दिखा रहा है कि अपडेटिंग फर्मवेयर, कीप द बैंड क्लोज टू योर फोन। सो नाउ आप यहाँ देख सकते हो कि मी बैंड सक्सेसफुली अपडेट हो गया है। नाउ अपडेट होने के बाद आपको कुछ ऐसा टाइम दिखता है, ठीक है। डेट, मंथ डेट एंड डे, ठीक है। एंड मी फिट में आपको एज इट इज़ वैसा ही मिलता है जैसा मिलता था। अब इसमें देखते हैं कि एक्स्ट्रा हमको क्या क्या मिलता है देखने को मी बैंड 3 में। तो अनलॉक स्क्रीन इनकमिंग कॉल, इसको हम ऑन कर सकते हैं यहाँ से। काफ़ी है, इनकमिंग कॉल अलर्ट, डिले अलर्ट, सेट डिलेस, ठीक है। तो इस पर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा कि कैसे हमें क्या मिलता है, इस पर डिस्प्ले कैसे मिलती है। बस हम मी बैंड की सेटिंग कर लेते हैं कि यहाँ पे हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। फाइंड मी बैंड क्लिक करेंगे तो यहाँ पे वाइब्रेशन होता है। इसके बाद बैंड लोकेशन, लिफ्ट रेस्ट, इसके बाद हार्ट रेट डिटेक्शन को हम ऑन कर देते हैं यहाँ से। एंड नाउ आप देख सकते हो काफ़ी सारा है, माय फाइंड फ़ोन रिंग टोन्स, हार्ट रेट डिटेक्शन। तो इस पर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। एंड आप यहाँ देख सकते हो कि यहाँ हमें क्या क्या मिलता है देखने को, बैंड में क्या क्या देखने को मिल रहा है। तो डिस्प्ले काफ़ी अच्छा है इसका, ठीक है। आप चाहो तो परचेज कर सकते हो, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन दे दिया है। एंड ये हमारा होम बटन हो गया। ऊपर की तरफ स्वाइप करते हैं, हार्ट रेट मॉनिटर मिल जाता है हमें। फिर जो भी वेदर है हमारा, जो भी हमने सेट किया अपने फ़ोन में सेट कर सकते हैं। नोटिफिकेशन हो गया, एक्सरसाइज हो गया, स्टेप्स हो गया, मोड हो गया, ठीक है। तो ये चीज़ तो हम अपने फ़ोन से सेट कर सकते हैं। इसके बारे में मैं डिटेल में वीडियो बनाऊंगा कि कैसे सेट करना है, क्या सेट करना है, ठीक है। तो अभी लेकिन अगर शॉर्टकट में बात करें तो मी बैंड 3 बहुत अच्छा है। मैं इसका हार्ट रेट का जो है वो एक बार आपको चेक करके दिखाता हूँ। प्लीज़ प्रेस, मैंने यहाँ प्रेस किया एंड स्टार्ट हो गया। ये आप देख सकते हो यहाँ पे
ये मॉनिटर कर रहा है, ठीक है, बिकॉज अभी तो इंडिया में वैसे अवेलेबल नहीं है, बट dealclick.com से आप इजीली परचेज कर सकते हो और विद इन वीक आपके घर पे डिलीवर हो जाएगा, वो भी COD, ओके। एंड वो dealclick.com आपको वारंटी भी प्रोवाइड कर रही है, तो आप इजीली वहाँ से खरीद सकते हो, ओके। सो गाइज, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। इफ यू लाइक माई वीडियो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।